So ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to my YouTube channel SAB Vlogs. How you all are doing? Hope all of us are doing extremely very well. सबको ट्रेन देख के पता चला होगा कि अभी मैं हूँ फिलहाल मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर। ये है हमारी वलसाड फास्ट पैसेंजर जो कि उत्कृष्ट है और जो कि नॉन AC डबल डेकर कोचेस के साथ ट्रेन है। और यहाँ पर हम लोग आए एक चीज़ के लिए, हम लोग यहाँ पे आए ऑटोमेटिक पिज़्ज़ा मशीन का पिज़्ज़ा खाने। लास्ट टाइम मैं और सत्या भाई यहाँ पे आए थे तो अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर की पिज़्ज़ा मशीन बंद थी, तो हम लोग ने ऑटोमेटिक मशीन के फ्राइज़ खाए थे, कोल्ड कॉफ़ी पी थी और मस्ती की थी। एंड क्या फिर सत्या भाई ने मुझे सजेस्ट किया, मैं तो बैंगलोर जा रहा हूँ बट तुम मुंबई में रहते हो, ज़रूर आके इसका ब्लॉग बनाना क्योंकि वो बहुत यूनिक है मुंबई में और अपने मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर। तो गाइज मैं और ऋषभ यहाँ पर आए थे। ये ऋषभ है, ये भी एक रेलफैन है और इनका भी एक यूट्यूब चैनल, आपके चैनल का नाम है RC द इंडियन रेलवे, जिनका चैनल है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। और हम लोग अभी बहुत एक्साइटेड है पिज़्ज़ा खाने के लिए। और ये है अपनी वलसाड फास्ट पैसेंजर जो कि नॉन AC डबल डेकर एक्सप्रेस है। सो गाइस अब देख सकते हो हम लोग यहाँ पे यस पिज़्ज़ा खाने आए थे। लास्ट टाइम मैं और सत्या भाई यहाँ पे खाने आए थे तो हम लोग ने ऑटोमेटिक मशीन से फ्रेंच फ्राइज ट्राई किए थे, कॉफ़ी ट्राई की थी। बट अभी मैं आया कि पिज़्ज़ा ट्राई करने को, बट अनफॉर्चुनेटली जब मैं यहाँ पे आया तो मैंने देखा ये परमानेंटली क्लोज्ड है। आप देख सकते हो जो यस पिज़्ज़ा का यहाँ पे नाम था उसको भी काले प्लास्टिक से ढक दिया गया और यहाँ पर ये लोग ने लिख के रखा है कि इट इज़ बिन क्लोज्ड। और वहाँ पर एक सर्कुलर भी लगा है कि इट इज़ क्लोज ड्यू टू इन्होंने इलेक्ट्रिसिटी का कुछ बिल नहीं भरा था, आप देख सकते हो। और ऐसे प्रकार से हमारा जॉब हो चुका है। और बाजू में अलग अलग जगह अवेलेबल है, IRCTC का जना आ रहा है और कमसम भी है। अगर आप मुंबई सेंट्रल स्टेशन आए तो खाने पीने की अच्छी सी सुविधा यहाँ पे दी गई है। बट ये अच्छा था, कुछ मॉडर्न था, बट ये क्लोज हो चुका है क्योंकि इन्होंने इलेक्ट्रिसिटी का बिल नहीं भरा था भावना पोसल्याशी कारण। बस इसी प्रकार से मेरा और ऋषभ का जॉब हो चुका है। अभी क्या कर सकते हैं। अपने नॉन AC डबल डेकर पैसेंजर देखी होगी क्योंकि पूरे इंडिया में एक ऐसी एकलौती, बराबर है ऋषभ, इंडिया में एकलौती पैसेंजर है नॉन AC डबल डेकर और ऐसे एकलौती सुपरफास्ट ट्रेन है जिसका इतिहास बहुत अच्छा है। गाइस आप देख सकते हो ये मिडल डेक है, मतलब यहाँ पे बैठने की सीटें हैं। और ये है अपने ट्रेन का लोअर डेक और ये है अपने ट्रेन का अपर डेक। आप देख सकते हो ऐसा कैसा अपर डेक इस ट्रेन का है और यहाँ पे फैंस वगैरह दिए गए हैं। गाइस अभी आपको दिखाता हूँ इस ट्रेन का लोअर डेक। ये पे सीढ़ियाँ है, आप नीचे जा सकते हो। ऐसा कैसा लोअर डेक है इस ट्रेन का, अपर डेक और लोअर डेक। और ये है ट्रेन का मिडल डेक। और गाइस इस ट्रेन के वॉशरूम ऐसे है, देख सकते हो दोनों साइड। ये वेस्टिब्यूल है और ये नेक्स्ट कोच है। सो गाइस बगल वाले प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे अपनी 1295 मुंबई न्यू दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस लग चुकी थी। और मुंबई से 2 राजधानियां जाती है वेस्टर्न रेलवे से, एक है मुंबई राजधानी 1291 और एक ऑगस्ट क्रांति राजधानी 1253। और मुंबई सेंट्रल के प्लेटफॉर्म नंबर 1 से नई दिल्ली से मुंबई की ओर आने वाली नई दिल्ली मुंबई दुरंतो एक्सप्रेस के रैक शंट हो रहे थे। बैंड्रा का WDX6 लोकोमोटिव ये रैक को प्लेटफॉर्म नंबर 1 से यार्ड में शंट कर रहा था और बाजू में प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे खड़ी थी 1295 मुंबई न्यू दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस जो कि मुंबई सेंट्रल से रवाना होने को तैयार है।
वो थी अपनी 1297 किंग ऑफ WR मुंबई राजधानी का डिपार्चर। हमें तो पिज़्ज़ा नहीं मिला बट यहाँ पर हमें किंग मिली और किंग का डिपार्चर कुछ स्पेशल मिला। और हमारे बाजू में खड़ी है फ्लाइंग रानी एक्सप्रेस भावना भोसले से कारण, और ये हमारी EMU। और गाइज मुंबई राजधानी के डिपार्चर पे ठीक 5 मिनट बाद अपनी डेप्यूटी किंग ऑफ WR 12953 अगस्त क्रांति राजधानी एक्सप्रेस जो कि मुंबई सेंट्रल से हजरत निजामुद्दीन के बीच चलती है, उसके रैक शंटो के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे लग चुके हैं और उसको बांद्रा का WTS 6 लोकोमोटिव लगा है। आफ्टर डिपार्चर ऑफ 1297 मुंबई राजधानी फिर हम लोग ने देखा अराइवल 12953 अगस्त क्रांति राजधानी, दैट इज डेप्यूटी किंग ऑफ WR ऐसे हमारे अभिषेक आटकन बोलते हैं। और अभी फिलहाल हम लोग अभी ऑनबोर्ड है, ऑनबोर्ड नहीं बोल सकते, अभी हम लोग ट्रेन के अंदर है अगस्त क्रांति राजधानी एक्सप्रेस। सो दिस इज द थर्ड AC कोच ऑफ द अगस्त क्रांति राजधानी एक्सप्रेस। और आपने देखा रहेगा WTS 6 शंटिंग लोकोमोटिव ट्रेन को प्लेटफॉर्म पे लेके आया था, फिर उसको डिटैच करके वैप 7 को लगाया गया और अभी हॉप का काम चल रहा है। और हमारे साथ और एक रेल फैन है ऋषभ, और हम लोग ऐसा लग रहा है कि अभी हम लोग डेप्यूटी किंग ऑन बोर्ड है। गर्मी बहुत है इसलिए बहुत प्यास लग रही है। और हमारे साथ कौन से रेल फैन आपको उनसे मिलाता हूँ, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा था दोनों राजधानियों के साथ? दोनों में कुछ फर्क नहीं था, सेम ही था दोनों। सो वैप 7 का कपलिंग देखा आपने, 1251 का डिपार्चर देखा, इसका अराइवल देखा, गोल्डन अपॉर्चुनिटी। सो या दिस वाज अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी। और ये एक फन व्लॉग हो गया मुंबई सेंट्रल के RF के ऊपर। और बाजू में हमारे सबनमन लोकल का लाइन से आप देख सकते हो। हाँ वो इसका तो बहुत बढ़िया है, लेकिन मैं देखा साउथ में बहुत देखा, साउथ में तो मास्टर को नहीं पूछता।
सो होप गाइज आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। एक्चुअली हम लोग मुंबई सेंटर पे ऑटोमेटिक पिज़्ज़ा वेंडिंग मशीन का व्लॉग बनाने में गया था, बट अनफॉर्चुनेटली वो परमानेंटली क्लोज हो चुका है। पर हमें एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली, हम रेल फैंस हैं, तो मुझे और मेरे आरएफ फ्रेंड को वहाँ पे नई दिल्ली से आई हुई दुरंतो मिली, अपनी मुंबई राजधानी मिली और अपने अगस्त क्रांति राजधानी का डिपार्चर मिला। मतलब बहुत मज़ा, हम लोग करने कुछ और गए थे और एक आरएफ सेशन हो गया। ये कुछ प्लान नहीं था, सब अनप्लान था। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मैं ऐसे ही ट्रैवल ब्लॉग्स बनाते रहता हूँ, ट्रेन के रिलेटेड, बाइक के रिलेटेड, फूड के रिलेटेड। सो दिस इज एस ए व्लॉग साइनिंग ऑफ। सो ट्रैवल एज मच यू कैन, एज फार यू कैन, एज लॉन्ग यू कैन। बाय बाय।